इस चिड़िया को पहली नजर में देखने में तुम्हें भी ऐसा लग सकता है कि इसकी चोंच को बुखार हो चुका है, जब तो इतनी बड़ी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसकी चोंच की वजह से ही इसे एक नाम मिला है जिसको प्यार से टोकन बर्ड भी कहा जाता है। और इसकी चोंच पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा रंग बिरंगी और सबसे ज्यादा बड़ी तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बात करें बड़ी चोंच वाली चिड़िया की तो उसके आगे इसकी कोई इज्जत नहीं है। लेकिन इसकी रंग बिरंगी चोंच ही इसे बहुत ज्यादा खास बनाती है। और जिन्हें इसकी चोंच भारी लगती है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि इनकी चोंच सिर्फ देखने से ही ऐसी लगती है कि कितनी ज्यादा भारी होगी, बल्कि होता बिल्कुल इसका उल्टा है, क्योंकि इनकी चोंच बहुत ज्यादा हल्की होती है, जिसपे अगर मजे मजे में कुछ फेंक के मार दो तो तुरंत टूट जाएगी। जी हाँ, जब तो मैंने बोला